जिस कहानी की मुझे आदत हो गई थी, जिस कहानी को मैं जीने लगा था, उस दिन एहसास हो गया था मुझे कि आज मेरे गले से लगकर मुझे रोता देख तुम चले जाओगे। ठीक वैसे ही जैसे तुम्हारा जाना तय था। और इत्तेफाक भी देखो, उस दिन बादल भी रो रहे थे। उस दिन शायद मेरी कलम सबसे ज्यादा चली होगी। लिखता गया ये जानने के बावजूद भी कि वो कहानी तो कब की खत्म हो गई, जिस कहानी की मुझे आदत हो गई थी, जिस कहानी को मैं जीने लगा था। उस दिन सारा सच मेरे सामने था, लेकिन फिर भी मेरा सारा ध्यान सिर्फ तुम्हारे झूठ पर, क्योंकि मुझे तो यकीन था ना उन पर। और यकीन हमें उन्हीं चीजों पर होता है जिनसे हमें मोहब्बत होती है। उस दिन बहुत कुछ सीखा मैंने, बहुत चेहरे समझ आए जिंदगी के। एक चेहरा तुम्हारा भी दिखा मुझे, एक चेहरा मेरा भी दिखा मुझे। जरूरी नहीं जिस कहानी पर तुम्हें सबसे ज्यादा एतबार हो वो पूरी ही हो। जरूरी नहीं जो इंसान तुम्हारे साथ आज ऐसा है कल वो वैसा ही हो। सब बदल जाता है वक्त के साथ, सब बदल जाता है। मैंने उसके बहानों को भी बदलते देखा है, उसके वादों को भी बदलते देखा है। अपने वक्त और मौसम का कहाँ ख्याल किया मैंने, लेकिन मैंने मेरे यार को हर हाल में बदलते देखा है। बारिश की बूंदों से बहुत लगाव है मुझे। उस दिन मेरी आंखों पर बारिश का पानी ऐसे ठहर रहा था जैसे कुछ कह रहा हो मुझे। मेरी पलकों से होते हुए बारिश की बूंदें आंसू पोंछ कर बह रही थी मेरी आंखों से, और मैं चुपचाप बैठा था अपने अंदर का शोर लेकर। इतना कुछ था कहने को, इतना कुछ था बताने को, लेकिन किससे कहता, किसे बताता। उन बातों की खामोशी भी गजब की होती है जिनका शोर हमारे अंदर होता है। याद है तुम्हें वो शोर मेरा, जो खामोश था उस दिन, जो खामोश है आज भी। याद है वो आखिरी दिन, जो याद है मुझे आज भी।